اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام پرائم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج پاکستان کی تاریخ کا ایک انتہائی اہم دن ہے. آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس آصف سعید کھوسا کی سربراہی کے اندر ایک بینچ چیف آف آرمی اسٹاف کی تقرری، اس کی مدت ملازمت اور ملازمت میں توسیع کے معاملات کا جائزہ لے رہا ہے. حکومت کی جانب سے ایک مرتبہ پھر جو سمری بھجوائی گئی ہے اس کو ریویو کے لیے سپریم کورٹ نے دوبارہ بھیجوا دیا گیا ہے اور کابینہ کا اجلاس اس حوالے سے طلب کر لیا گیا ہے. کابینہ کے اجلاس کے اندر صرف سینئر وزراء کو دعوت دی گئی ہے، جبکہ لیگل ٹیم کو بھی بلوا لیا گیا ہے تاکہ وہ قانونی شکم جن کی نشاندہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے کی ہے ان کو دور کیا جا سکے. پہلے ہم بات کریں گے آج کی کاروائی کی کہ آج سپریم کورٹ کے اندر کیا کاروائی ہوئی اور کب تک کا مزید وقت دیا گیا ہے. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر الاداد صدیقی موجود ہیں. جی الاداد، آج کیا سماعت رہی؟ انتہائی اہم دن اور مصروف دن رہا. یہ آرمی چیف کی ملازمت میں توسیع سے متعلق عام سماعت آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت سے ملازمت میں جو توسیع کا معاملہ تھا، اس حوالے سے سپریم کورٹ میں دوسرے وقفے کے بعد سماعت پھر جب شروع ہوئی. چیف جسٹس آصف سعید کھوسا کی سربراہی میں تین رکنی بینچ سے سماعت کر رہا تھا. آرمی چیف کی طرف سے فروغ نسیم اور حکومت کی طرف سے اٹارنی جنرل کمرہ عدالت میں پیش ہوئے. کسی نے پڑھنے کی ہمت نہیں کی. یہ کہنا تھا چیف جسٹس آصف سعید کھوسا کا وزیر اعظم نے سمری اور ایڈوائز تعینات کی تعیناتی کی بھیجی اور نوٹیفکیشن توسیع کا ہو گیا. چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا اپنی مارکس میں آرمی چیف کی دوبارہ تعیناتی کی ہے لیکن نوٹیفکیشن توسیع کا ہے. چیف جسٹس پاکستان کی یہ بھی دماغ سامنے آئی. جسٹس توقیر سے جناب والوں نے ایسی حرکتیں کی کہ بائزر شخص بے توقیر کر دیا. یہ بھی کہنا تھا چیف جسٹس کا. یہ وزارتی معاملات ہیں. اٹارنی جنرل انور منصور خان کا یہ کہنا تھا جسٹس توقیر حسین کا کیس آیا. چیف جسٹس پاکستان آصف سعید کھوسا کا یہ کہنا تھا جائیں دو دن ہیں کچھ کریں. بہت بہت شکریہ الاداد صدیقی آپ کا، آپ نے ہمیں آگاہ کیا. ہمارے ساتھ آج سینئر ایڈوکیٹ سلمان ظہور موجود ہیں. سلمان ظہور سے ان کی آرا لے لیتے ہیں، جبکہ آج پروگرام کے اندر ہم دیگر وکلا سے بھی قانونی آرا لیتے رہیں گے تاکہ ایک ڈائریکشن، ایک مائنڈ جو ہے وہ لوگوں کا کلیئر ہو سکے کہ اس وقت سپریم کورٹ کیا چاہ رہا ہے، حکومت کی جانب سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. سلمان ظہور، آج میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لیے کافی امبیرسمنٹ کا دن تھا. عدالت کی جانب سے متعدد مرتبہ یہ پوائنٹ آؤٹ کیا گیا کہ آپ نے لکھا کچھ ہے، بھیجوایا کچھ ہے اور آپ کہہ کچھ اور رہے ہیں. اور چیف جسٹس کی جو نشاندہی تھی وہ اس ایڈوائس سے متعلق تھی جو ایڈوائس پرائم منسٹر آف پاکستان نے بھیجوائی، لیکن صدر مملکت کی جانب سے توسیع کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا اور اٹرنی جنرل آف پاکستان کہتے رہے کہ ان کی مدت ملازمت کو مختصر کر کے ایک نیا نوٹیفکیشن ان کی ری اپوائنٹمنٹ کا کیا گیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ری اپوائنٹمنٹ اور ایکسٹینشن، اس کے درمیان کیا فرق ہے اور حکومت یہ فرق کیوں نہیں سمجھ پا رہی؟ رحیم رائے صاحب، سب سے پہلی بات ہے، جس طرح آپ نے یہ پہلی بات کا ذکر کیا کہ جو ڈاکومنٹس آ رہے ہیں کورٹ میں وہ لکھا کچھ ہے، بولا کچھ جا رہا ہے، اور ان ڈاکومنٹس کا اس کیس کے اندر پیش کرنا ایک ٹیم کا، جو کہ ایک لیگل ٹیم جو وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے جو یہ دیکھ ہی نہیں سکتی تھی کہ یہ ڈاکومنٹ کیا ہے، اس کے اندر کیا ایررز ہیں. یہ تو نارمل جب ہم چھوٹی عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں، ہم کسی ڈاکومنٹ کو پیش کرنے کے پہلے 10,000 باری پڑھتے ہیں، اس کی 10,000 باری لیگیلٹی دیکھتے ہیں، اس کی پھر اس کے بعد اس کو جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ ڈاکومنٹ ہے، یہ واقعی پروف بھی ہوگا کہ یا یہ ویسی ہم کوئی اپنے لیے اندازہ کیجئے اس بات سے کہ آج عدالت یہ کہنے کے اوپر مجبور ہو گئی کہ آپ نے چیف آف آرمی سٹاف کو شٹل کاک بنا دیا گیا ہے. اس طرح تو تقرری اسسٹنٹ کمشنر کی نہیں ہوتی جیسے آپ آرمی چیف کی کر رہے ہیں، اور پاکستان آرمی ایک باوقار ادارہ ہے، آپ اس کے وقار کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں. لیکن وہی بات ہے نا، دیکھیں جی ججز جو ہیں، جو انہوں کے پاس جب ایک ڈاکومنٹ جائے گی جو آپ آرگومنٹ کر رہے ہیں، وہ ڈاکومنٹ اس سے کہیں سے بھی دور دور تک تال میل ہی نہیں بن رہا. تو ججز نے تو یہی کہنا ہے کہ آپ ایک نالائق لوگ ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا چلا کہ ایک ڈاکومنٹ جو کورٹ میں پیش کرنی ہے
उसकी वो उस केस से रिलेटेड तमाम रिक्वायरमेंट्स को पूरा करती है कि नहीं करती है। सलमान ने ये नालायकी का लफ्ज अदालत ने तो इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन ऑपोजिशन अमूमन हुकूमत को इस नालायकी का ताना देती रही है। और आप देख लीजिए कि दो तीन दिनों से ये मामला जो है वो चल रहा है, मीडिया के अंदर भी और अदालतों के अंदर भी ये मामला जेर समात है और मुसलसल इस हवाले से गाइडलाइन भी दी जा रही है, लेकिन उनको ये इल्म नहीं है कि नोटिफिकेशन जारी कैसे होता है, किस शिक के तहत किया जाता है। कोई बात ना राय साहब के देखें, जो लीगल पैनल होते हैं किसी भी गवर्नमेंट के, वहाँ पे जब आप बैठाएंगे ऐसे लोग के जो के सिर्फ और सिर्फ जी हजूरी और नंबर मेकिंग में लगे हुए हैं, तो वहां पे ऐसे ही हरकतें अक्सर हो जाती हैं। लेकिन ये बाबर अवान हो गए, ये फरोग नसीम हो गए, ये तो बड़े लर्नड वकील हैं, वकालत में इनका नाम है, ये काबीना के अंदर जाते ही गुमसुम हो जाते हैं, इनके जुबानें हिलनी बंद हो जाती हैं या जहन काम करना बंद कर देते हैं, क्या होता है इन लोगों के साथ? वकालत तो बड़ी अच्छी करते हैं, काबीना के अंदर आके ठुस। नहीं देखिए, बातों क्या है, इसमें मैं इन लोगों का भी कसूर नहीं कहता, जो हमारा इनके सबॉर्डिनेट्स हैं जो बेसिकली सारे प्रोसेस के जिम्मेदार होते हैं, उन्होंने जब ये करना होता है तो वहाँ से पूरा प्रोसेस शुरू होता है और उन्होंने देखना है कि जो हमारी कम्युनिकेशन प्रेसिडेंट हाउस से या किसी और महकमे से हो रही है, हमारा जो लेटर है या हमारी जो एडवाइस है, जो भी डॉक्यूमेंट है, क्या उसमें कोई सिकंद नहीं, अब हम इसके ऊपर आगे बेस कर सकते? जो नीचे का स्टाफ है अगर वो ही इस चीज़ को नहीं देख सका और ऊपर वालों ने उनकी ही वो मक्खी पर मक्खी मार दी, तो फिर तो मैं यही समझता हूँ कि बदकिस्मती से शायद ये सारी नाहल है, मैं तो यही कहूंगा, क्योंकि इसमें ये नहीं थी आप कह सकते कि जी कोई फारूक नसीम साहब हैं या बाबर अवान साहब हैं, ये पूरा एक वर्किंग एटमॉस्फेयर नहीं है वहां पर, और अवानों के अंदर सिर्फ जी हजूरी का जो है वो मॉड्यूल चल रहा है और उसी के मुताबिक सब लोग काम कर रहे हैं, और वो अहल लोग जो अवानों से बाहर काफी कॉम्पिटेंट कंसिडर किए जाते हैं, लेकिन अवानों के अंदर आकर उनकी जुबानें और जहन जो है वो मफलूज से महसूस होते हैं। आते हैं हम उस कानून की तरफ, उन सवालात की तरफ जो सुप्रीम कोर्ट ने आज उठाए हैं। सलमान जहूर, जो अहम सवाल उठाया गया है वो ये है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत क्या होगी, क्या इसके अंदर तौसी हो सकती है, तौसी का इख्तियार किसको है, इन तमाम इश्यूज के ऊपर बात करनी है। लेकिन सवाल आज जो अहम उठाया गया है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, वो ये है कि कानून के अंदर आर्मी चीफ की मुलाजमत के हवाले से कुछ भी वाज़े नहीं है, कानून खामोश है। व्हाट डू यू थिंक, कानून वाकईतन खामोश है? देखिए राय साहब, सबसे पहले तो बात यह है कि रिलेटेड आर्मी सर्विसेज रूल जो भी हैं सारे, वो इतनी इजीली अवेलेबल नहीं है, ठीक है? तो बाकी ये बात है कि अगर मैं सिविल सर्विसेज की, सिविल सर्वेंट की बात करूं, उधर तो ऐसे रूल्स मौजूद हैं, लेकिन क्योंकि आर्मी इज़ नॉट अ सिविल सर्वेंट, ये उससे अलहदा है, ठीक है? तो वहाँ पे देखना पड़ेगा कि उन रूल्स में अगर मुद्दत मुलाजमत में तौसी की कोई ग्राउंड नहीं है तो वहां पे तसव्वुर क्या किया जा रहा है, प्रिजम्पशन क्या है? हुक्म, ये कैसे मुमकिन है कि आप रूल्स और प्रोसीजर्स बनाते हैं और उसके अंदर यही ना लिखा हो कि आपकी मुद्दत मुलाजमत कितनी होगी? आप टॉप ऑफ द रैंक हैं और आपकी मुद्दत मुलाजमत का कोई वहां पर टेन्योर ही फिक्स नहीं है, ये किस तरह मुमकिन है कि 70 साल से एक रियासत चल रही है और 70 साल से पाकिस्तानी फौज का अदारा भी कायम दायम है और आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत का कोई इसके अंदर नुकता ना हो? राय साहब, अगर आप माजी में देखें जो भी ऐसे मार्शल लॉ वगैरह लगे, अगर एज से मुद्दत मुलाजमत कंसिडर की जाती, ठीक है, तो फिर शायद वो वाले इंसिडेंट्स ना होते या उधर मुद्दत मुलाजमत में तस्वीर ना होती, ठीक है ना, जब एक डिक्टेटर आ गए। अब ये मे बी, मैं तो ये समझता हूँ कि ये एक इंटेंशनल एक्ट है, ये एक सोचा समझा एक्ट है, ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई भूल भुलैयों में हो गया, ये एक इंटेंशनल एक्ट है कि इस क्लॉज को नहीं रखना, ठीक है ना, क्योंकि उससे फिर एक चीज़ है कि बहुत सी जगहों पे हमारी कई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स के, जिस तरह आपने पीपल्स पार्टी के दौर में देखा कि कुछ जब क्यानी साहब को इन्होंने एक्सटेंशन दी, तो ये सारे जो चीज़ें ना, ये मेरी जो जाती राय है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, कि इसमें ये इंटेंशनल एक्ट जरूर मुझे लगता है। और एक हैरत अंगेज चीज सलमान इसमें ये भी है कि आर्मी रेगुलेशंस जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं है। आज अटॉर्नी जनरल ने रोस्ट्रम पे खड़े होकर ये बात कही कि आर्मी रेगुलेशंस की ये एक वाहिद कॉपी है जो मेरे पास है और आर्मी रेगुलेशन जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं है, हत्ता के नेट के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर, और ये चीजें अवेलेबल नहीं है। क्या ये मुमकिनात में शामिल है? अगर ये मुमकिनात में शामिल है तो क्यों कर ऐसा नहीं किया गया? या फिर वही आपकी बात के अंदर वजन और वही दलील आपके सामने आएगी कि ये सब कुछ दानिस्ता किया जा रहा है, सोचे समझे मंसूबे के तहत शेडो में रखी जा रही है चीजें। मेरी तो राय साहब यही राय है, क्योंकि जो देखे ना, एक लॉ है, ठीक है,
वो सबके सामने होना चाहिए, उसको छुपाना किस बात से, या उसकी आपने क्यों नहीं आज तक इस तरह किया कि वो पब्लिक हो सके ताकि उसके ऊपर ज्यादा ज्यादा डिस्कशन हो, ज्यादा ज्यादा बेहतरी लाई जाए। लॉ पे इंप्रूवमेंट कैसे होती है, जब आप डिस्कशंस में जाते हैं, जब आप सुपीरियर कोर्ट की जजमेंट देखते हैं, उधर उन जजमेंट्स की रोशनी में और आप अपनी डिस्कशंस की रोशनी में किसी भी आप जो ऐसे मुल्क हैं जहां पे लॉ में डेवलपमेंट हो रही है, तो वहां पे इसी तरह ही होता है कि वो हर एक चीज को पब्लिक करते हैं, डिस्कशन करते हैं, उसके बाद ईवानों के अंदर लाई जाती है। तो ये चीजें जो सी है, हमें पता नहीं हमारे मुल्क में किस चीज का खौफ है सबको एक दूसरे से कि नहीं यार मैं अगर इसको आगे कर दूंगा, मेरा ये पॉइंट, मैं अगर ये चीज आगे ले आया हो, मुझे तो कोई बड़ा बहुत बड़ा नुकसान है। आर्मी एक बिल्कुल, हम सारे उस अदारे की इज्जत भी करते हैं और वो इज्जत के काबिल भी है, लेकिन हमारे मुल्क का अदारा है जी। लेकिन बात यह है कि जब आप अपने लॉस को सामने लाएंगे, पब्लिक करेंगे, बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो उसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत होगी, ठीक है, और डिस्कशन इवानों में होगी, सारी जगह पे होगी, तो डिस्कशन जब होगी तब इंप्रूवमेंट आएगी इसके साथ। लेकिन सलमान, ये जो रेगुलेशंस हैं, कानून साजी जो भी होती है कौमी सतह के ऊपर, वो तो मुकन्नना का काम है, पार्लियामेंट उसे डिसाइड करती है। ये जो रेगुलेशंस हैं, इसका काम कौन करता है, कौन ये रेगुलेशंस बनाता है, क्या ये मुतलका अदारा बनाता है, और क्या ये कानून बनाने से कबल किसी से एडवाइस ली जाती है, अप्रूवल ली जाती है? लेकिन ऐसा जो एक्ट होता है ना, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट एक होता है, उसकी वजह से वो एक्ट बनता है। जो हम एक्ट का कहते हैं कि जी ये एक्ट है, ये एक्ट है, ये एक्ट है, उसी के तहत कुछ रूल्स बनते हैं। जो रूल्स, रेगुलेशन, पॉलिसीज और इस तरह की और चीज़ें हैं, ये कुछ डेलीगेटेड लेजिस्लेशन कर दी जाती है कि इस एक महकमे को ये चीज़ें करने का इख्तियार है, लेकिन जो पर्पज़ है एक्ट का, उससे बाहर जाके नहीं, उस एक मकसद में रहते हुए, यानी एक फ्रेम दे दिया जाता है, फ्रेम, कि फ्रेम के अंदर रहना है, उस फ्रेम के अंदर रहना, उससे बाहर नहीं आपने जाना। तो बेसिकली जो आम लॉ है उसमें तो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का एक सब्जेक्ट भी है, तो उसमें हर अदारे को ये इख्तियार है कि वो अपने रूल्स, रेगुलेशन फ्रेम कर सके, पॉलिसी फ्रेम कर सके, लेकिन उसके बीच में जो मेन बात है कि मेन एक्ट जो है उसके साथ किसी तरह से भी कॉन्ट्रोवर्सी या उसके साथ कॉन्ट्रडिक्शन में ना आए। अब यहाँ पे जो तरीका है, यही भी जाहिर बात है एक्ट ऑफ पार्लियामेंट ही है, लेकिन जो रूल्स एंड रेगुलेशन फ्रेम करने का इख्तियार, जो मैं समझता हूँ कि मे बी जो अदारा है उसके पास हो कि वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को बना सकता है, उसमें अमेंड कर सकता है। आम जो हालात हैं उसमें तो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के तहत हर अदारा जो है वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशन, पॉलिसी, इस तरह के सारे काम खुद करता है, क्योंकि ये बड़ी माइनर सी लेजिस्लेशन होती हैं, ये हर वक्त मुकन्नना में या उधर दूसरी किसी जगह पे नहीं जा सकती, ये सिर्फ और सिर्फ फिर उस महकमे के ऊपर छोड़ देते हैं कि जो डेलीगेट या आप कह लें कि माइनर लेजिस्लेशन है, ये सारी जॉन्सी ये फिर उस महकमे पे छोड़ दी जाती है, प्रोसीजर्स जो हैं वो फिर डिपार्टमेंट डिसाइड करता है। अब सलमान, जो मामला आ गया कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से कानून खामोश है, ये अटर्नी जनरल का कहना है, देखते हैं कि अदालत इसके ऊपर क्या रिमार्क देती है। फर्ज कर लेते हैं, स्पेकुलेट करते हैं एक लम्हे के लिए कि वाकईतन कानून इस हवाले से खामोश है, तो इसमें तरमीम का इख्तियार क्या अदालत को होगा, या फिर ये वापस उसी डिपार्टमेंट को भेजा जाएगा और उसे कहा जाएगा कि इस हवाले से तरमीम की जाए कवानीन में? एक जो होती है जजमेंट लॉ, एक होता है सब्सटेंटिव लॉ, इस तरह। लेकिन जो अदालत है उसको अमेंडमेंट का तो नहीं, वो की तशरीह कर सकती है, उसके अंदर अमेंडमेंट का नहीं, उसको ये कह सकती है कि इट इज़ अगेंस्ट द प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम, ठीक है, लेकिन क्योंकि वी आर इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, तो लेकिन उसके अंदर अमेंडमेंट करने की समरी भेजेंगी। सलमान, यहां पर मैं आपको रोकना चाहूंगा, इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं साबिक जस्टिस रमजान चौधरी, कुछ सवाल उनसे कर लेते हैं। रमजान चौधरी साहब, आज सारी प्रोसीडिंग आपने सुनी होगी, हुकूमत के पार्ट के ऊपर काफी लैकुनाज मौजूद थे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से निशानदेही भी की, समरी भिजवाई कुछ गई, नोटिफिकेशन जारी कुछ किया गया, अदालत में कुछ बोला जा रहा है, क्या कहेंगे आप, हुकूमत क्या एलिजिबल नहीं है इस किस्म की कानून साजी के लिए, या फिर उसको ये नोटिफिकेशन जारी करने से मुतालिक कुछ इल्म नहीं है कि नोटिफिकेशन क्या होता है, समरी क्या होती है, एडवाइस क्या होती है? राय साहब, बड़े अफसोस से ये बात आज कहनी पड़ रही है कि इतनी जो एक हसास किस्म की जो तकरीरी है या एक्सटेंशन जिसको ये कह रहे हैं, हम दे रहे हैं, इसके ऊपर देखें तनाजा खड़ा हो गया कुछ ऐसे लैप्सेस की वजह से जो कि प्रोसीजरल लैप्सेस है, और मुझे तो शर्मिंदगी हो रही है इस बात पे कि इतने वहां कैबिनेट में पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, हमारे लॉ मिनिस्टर साहब माशाल्लाह इतने पढ़े लिखे हैं, बैरिस्टर है, इतना तजर्बा है उनका वकालत का,
अटर्नी जनरल साहब का इतना तजर्बा है, पूरी टीम है लॉ ऑफिसर्स की, तो एक नोटिफिकेशन इनसे सीधा नहीं हो रहा और एक समरी सीधी होकर नहीं बन रही। इनसे अगर नहीं बन रही थी तो जस्टिस जनरल कियानी साहब का की फाइल उठाते, उसको देख के उसके मुताबिक समरी तैयार कर लेते। तो इस मामले को इतना इन्होंने उलझा दिया और इतना भाम पैदा कर दिया और इतना पूरे मुल्क में क्यास पैदा हो गया है। रमजान चौधरी साहब, इसे अलमिया कहें, इसे सुकम कहें, इसे लतीफा कहें, क्या कहें कि सदर मुमलिकत को जो समरी भिजवाई गई वजीर आजम हाउस की जानिब से, उसके अंदर रीअपॉइंटमेंट है जबकि सदर की जानिब से तौसी की समरी जारी कर दी गई और अदालत ने कहा कि आप लोग पढ़ते भी नहीं है। क्या यह हुकूमत ने अदालत के साथ मजाक किया है या पाकिस्तान के आवाम के साथ मजाक किया है? मैं समझता हूँ ये नलायकी है उन लोगों की जिन्होंने ये समरी तैयार की, जिन्होंने भेजी। देखें, एक सीधी सी बात है, अगर आपको समझ नहीं आ रही, अगर आप इतने ना तजर्बा कर रहे हैं तो आप पिछली फाइलें उठा लें। आपके पास प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं, आपके पास जनरल कियानी साहब की फाइल पड़ी हुई है, आपके पास जनरल जियाउल हक साहब की फाइल पड़ी हुई है, आप उनसे रहनुमाई ले लें, उनको उनके मुताबिक आप अपनी समरी सीधी करके। तो एक आपने एक अपना जो प्रोसीजरल आपकी गलती है उसके ऊपर आपने कितना जो सेंसिटिव वाला ऑफिस है, इतना जो हसास तैनाती है, उसके ऊपर आपने सवाल उठा दिए। और आप यहाँ पर सवाल अदालत ने यह भी तो उठाया है कि ये तौसी किस कानून के तहत हो सकती है, ये तकर्री किस कानून के तहत हो सकती है, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत क्या है, और अटर्नी जनरल कहते हैं कि इस हवाले से कानून खामोश है। आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है? देखिए, कानून तो वही है जो पिछले 50 साल से चला आ रहा है। उसी कानून के तहत पहले जनरल जियाउल हक साहब को एक्सटेंशन मिली, उसी कानून के तहत बाद में जनरल कियानी साहब को एक्सटेंशन मिली। तो कानून तो वही रहेगा। अब जहां कानून खामोश होता है वहां पे जो प्रेसिडेंट्स होती हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन होती हैं, वो चलती हैं। तो यहाँ पे पुरानी प्रेसिडेंट्स पड़ी हुई थी, ये उनको उठाते, उनसे रहनुमाई ले लेते। और कितने अफसोस की बात है कि जो गलतियां निकल रही सारी प्रोसीजर की निकल रही हैं। अगर प्रोसीजरल गलतियां ना होती तो ना ये सवाल उठते, ना ये सवाल आगे बढ़ते, ना ये मसला इतना गंभीर होता। अब सवाल से सवाल निकला है, क्षमा से क्षमा जली है। अब तो अदालत ये भी पूछ रही है कि आप वो तैनाती की वजूहत भी बताएं, आप वो जो रीजन दे रहे हैं उनको भी जस्टिफाई करें कि क्या वो रीजन एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती। तो मेरा ख्याल है ये किसी की जो भी इसमें जिम्मेदार ठहराया जाए जरूर ठहराया जाना चाहिए। इस मामले की इंक्वायरी होनी चाहिए कि आखिर ये गलती जो है ये क्यों हुई, ये वाकयातन कोई इनसे दीदा दनस्ता हुई है, ये जानबूझ के ये सारा कुछ किया जा रहा है। ये तो आर्मी के ऑफिस का एक तकद्दस है, एक इतना हसास ये अपॉइंटमेंट थी और इसको मुतनाजा कर दिया गया और उनको लाके चिरोहे में खड़ा कर दिया गया कि जो मर्जी उनकी तरफ उंगली उठाए और पूछे जी कि ये किस तरह तैनाती होगी जी, ये क्यों हो गया, ये इफ क्यों लग गया, बट क्यों लग गया, कॉमा क्यों लग गया, फुल स्टॉप क्यों लग गया। ये तो बड़े अफसोस की बात है और इस पर तो जितना अफसोस किया जाए वो कम है कि पूरे 2 दिन हो गए, पूरी कौम जो है एक हिजानी कैफियत में मुब्तला कर दी गई है सिर्फ छोटी छोटी कोताहियों से, गलतियों से। और है भी गलतियां भी क्या है, प्रोसीजर की गलतियां। अब एक और जो सवाल अदालत की जानिब से उठाया गया है वो मुद्दत मुलाजमत के हवाले से है कि कानून इस हवाले से खामोश है। अटर्नी जनरल ने यह जवाब दिया है अदालत को। अब किस तरह ये चीज डिटरमिन होगी कि मुद्दत मुलाजमत कितनी है, एक्सटेंशन कैसे दी जा सकती है और एक्सटेंशन कितनी दी जाए? राय साहब, देखिए, कानून कोई आज तो खामोश नहीं हो गया ना, कानून तो वही है जो पिछले 50 साल से चलता आ रहा है। बात करने वाली ये है कि इन्होंने जो तरीकाकार अपनाया हुकूमत ने उनकी एक्सटेंशन का, वो आज भी अदालत ने कहा है जब अदालत बर्खास्त हुई है कि जय आपके पास अभी 2 दिन है, आप इसको सीधा करके ले आए। तो आप इतने इतने वहां ब्रेन बैठे हुए हैं, इतने इतने काबिल लोग बैठे हुए हैं, उनको एक ये समझ नहीं आ रही कि समरी किस तरह मूव करनी है और समरी का प्रोसीजर क्या है, रूल्स ऑफ बिजनेस क्या है, आइन क्या कहता है, जो आर्मी एक्ट है वो क्या कहता है, उसके रूल्स क्या कहते हैं, इतना इनको समझ नहीं आ रही। ये इनकी तो मेरा ख्याल है कि इनको तो नलायकी का तमगा देना चाहिए और सर्टिफिकेट देना चाहिए कि जो बैठे बिठाए इन्होंने अपनी एक इससे जो इनकी अपनी कोताही है, प्रोसीजरल लैप्स है, उसकी वजह से इतना बड़ा इशू खड़ा कर दिया। और आप नहीं समझते कि इसके साथ रियासत की भी सुबकी हुई है, ना सिर्फ हुकूमत की बल्कि रियासत की, स्टेट की भी सुबकी हुई है? गवर्नमेंट को एतराज, ना गवर्नमेंट को एतराज है उनकी आर्मी चीफ साहब की एक्सटेंशन पे, ना किसी सियासी जमात को एतराज है, ना अपोजिशन को एतराज है और ना अदालत को एतराज है।
अदालत भी बार बार यही कह रही है भी आप लोग गलती के पे गलती क्यों कर रहे हैं, आप इसको ठीक क्यों नहीं करके लाते। जो एक प्रोसीजरल लैप्स है, जो समरी मूव करने का एक तरीकाकार है, उसके मुताबिक आप समरी मूव करें, उसके मुताबिक आप जो है वो काबीना की राय लें, उसके मुताबिक आप सदर मुमलिकत को समरी भिजवाएं और उसके मुताबिक जो है सदर मुमलिकत जो है नोटिफिकेशन करें। अदालत भी तो आज यही कह रही है। तो रमजान चौधरी साहब, आप समझते हैं कि आज जो सेफ पैसेज दिया गया है मेरी नजर के अंदर अदालत की जानिब से कि आप इन कोताहियों को, इन गलतियों को दूर कर लें, इससे एक बहरान टल गया है और अगर हुकूमत कल प्रॉपर नोटिफिकेशन लेके आ जाती है तो ये मामला सॉल्व हो जाएगा, बहरानी कैफियत खत्म हो जाएगी? नहीं नहीं नहीं, खत्म नहीं होगी। कल अगर ये सही नोटिफिकेशन लेके आ जाते हैं तो फिर अदालत मेरा ख्याल ये करेगी कि इसको तो लीगलाइज कर देगी। ये जो अपॉइंटमेंट है, आर्मी चीफ साहब अपने मुदत 3 साल की पूरी करेंगे फर्दर मजीद, लेकिन इसके साथ अदालत कुछ इनको हदायत देगी कि आप फलां कानून में तरमीम करें, फलां आप जाब्ते को दुरुस्त करें। ये सारी आगे मेरा ख्याल कुछ अदालत इसमें कोई डायरेक्शन पास करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया रमजान चौधरी साहब आपका, आपने काफी तफसील के साथ हमें आगाह किया। सलमान साहब, आप एग्री करेंगे रमजान चौधरी साहब की बात से? देखिए, एक तो वो मेरे सीनियर है, मैं कोई अदालत में तो बैठा नहीं जो उनसे डिसएग्री करो, लेकिन बात इट्स मैटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग, हम एक दूसरे को समझाने की कोशिश कर रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं। बात यह, देखिए, अगर अदालत ने यह इशारा उनको दे दिया है कि आप इसको ठीक करके लाएं, तो ये कोई इतनी इजीली टलने वाला नहीं है, क्योंकि अब तमाम जगहों पे ये चीज़ आ चुकी हुई है कि जो रिगार्डिंग वो लॉ है, आर्मी एक्ट, कॉन्स्टिट्यूशन, इनमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आर्मी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तैनाती और उनकी मुद्दत मुलाजमत तौसी के बारे में खामोशी है। इसको आप बाकायदा एक कानून की शक्ल में लेके आए, ये डायरेक्शन तो पास होनी होनी है, और इसको अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन सारा कुछ करें और इसके अंदर जितनी भी ऐसे सुकम रह गए हुए हैं उनको प्रॉपरली डील करके इसको फिर आप नाफिजुल अमल करें, उसके बगैर ये नहीं होना। बात दूसरी ये राय साहब कि जो यहाँ पे प्रोसीजरल लैप्सेस का रमजान साहब ने जिक्र किया, मैं ये समझता हूँ कि ये प्रोसीजरल लैप्सेस ज़रूर होंगे, लेकिन मेरी जो मुझे लग रहा है कि ये प्रोसीजरल लैप्सेस की, जिस तरह आप सब जानते हैं 2 दिन से मैटर पेंडिंग था, तो प्रोसीजरल लैप्सेस जो हैं वो इस तरह नहीं दूर हो सकते कि ये एक दिन हो गया, एक चीज़ में प्रोसीजरल लैप्सेस हो गया, आप दोबारा करके ला रहे हैं, दोबारा से प्रोसीजरल लैप्स है, जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने बाकायदा पॉइंट आउट किया। तो मैं तो समझता हूँ कि ये साम होते दानिस्ता चीज मुझे लगती है, ये कोई ना दानिस्ता नहीं लग रही। भाव अजीब सा है कि एक जानिब से आप समरी कुछ भिजवा रहे हैं, जो समरी अदालत के सामने जाती है वो कुछ और है, अजीब और गरीब किस्म के अभाम है। अभाम तहाल जारी है, ये अभाम कल दूर हो पाएंगे या नहीं दूर हो पाएंगे इनके ऊपर बात करेंगे, लेकिन यह वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, मामला अभाम का है कि अभाम किस तरह पैदा हुआ और क्यों कर पैदा हुआ, जब वजीर आजम की जानिब से न्यू अपॉइंटमेंट की समरी भिजवाई गई है, उनकी मुद्दत मुलाजमत को कट किया गया है तकरीबन 2 से 3 दिन के लिए, और फिर सदर की जानिब से तौसी की समरी भिजवा दी गई, इन लोगों के अंदर कोऑर्डिनेशन नहीं है, कानून से अंडरस्टैंडिंग नहीं है, और ये कैसे मुमकिन है फरूग नसीम और बाबर अवान जैसे लोग, फवाद चौधरी जैसे कानून दान काबीना के अंदर शामिल हों और इस किस्म की कोताहियां हो जाएं? तो सलमान जहूर, आप क्या समझते हैं कि ये गलती है या फिर दानिस्ता अभाम पैदा करने की कोशिश की जा रही है, और अगर दानिस्ता अभाम पैदा करने की कोशिश की जा रही है तो उसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? सबसे पहली बात तो जैसा मैं पहले कह रहा हूं कि गलती एक बार ही होती है, 2 दिन से ये मैटर पेंडिंग है, ठीक है, दोबारा से एक चीज जो आज डॉक्यूमेंट पेश हुए जिसपे चीफ जस्टिस साहब ने बड़ा सख्ती से इनको जो कहा है कि आप देख कुछ रहे हैं, बोल कुछ रहे हैं, भेज कुछ रहे हैं, ठीक है, लिख कुछ रहे हैं, भेज कुछ रहे हैं, बोल कुछ रहे हैं, तो एक इतने लर्नड लोग जो काबीना में बैठे हुए हैं, ठीक है, तो मैं तो यही समझता हूं कि ये सारी चीज इंटेंशनल है, ये अनइंटेंशनल नहीं हो सकती। और सलमान, आप नहीं समझते कि एक मामला और अदालत के रूबरू आएगा जिसमें ये नई तकरीरी की बात है, नोटिफिकेशन की बात है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर मुझे याद पड़ता है कुछ इस किस्म का है कि जब कोई मामला अदालत के अंदर हो तो ना नोटिफिकेशन के अंदर तरमीम हो सकती है, ना उस हवाले से नया नोटिफिकेशन जारी हो सकता है, क्या यह कंटेंप्ट का मामला भी बन सकता है अगर अदालत का इस जानिब नजर गई? देखिए,
बात वही है, जब कोई मैटर सब जुडिस हो उसके अंदर फर्दर प्रोसीडिंग्स नहीं हो सकती। सब जुडिस मैटर का मतलब ही ये होता है कि ये अब बिफोर द कोर्ट है, ये कोर्ट के आगे है और इसमें किसी किस्म का कोई रद्दोबदल फिलहाल नहीं किया जा सकता, या इस चीज़ को पहले कोर्ट डिसाइड करेगी। अब यहाँ पे भी यही है कि कोर्ट ने इनको इशारा दे दिया कि आप ठीक करके ले आए, ठीक है, और फिर कोर्ट अपने ऑर्डर में ही कुछ ऐसा चीज़ करेगी कि जी ठीक है दिस टाइम इट इज़, जो मुझे फील होता है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मैं ऐसे कोई मुसदका बात में ये नहीं कह रहा कि मेरी ही बात होनी है, कि ऐसा हो सकता है कि इनके इस नोटिफिकेशन को जो ये सही करके लाए, प्रोसीजरल लैप्सेस को और प्रोसीजरल एरर्स को दूर करके लेके आए सारा कुछ, तो पॉसिबिलिटी है कि कोर्ट उस पर ऑर्डर पास कर दे। जिस तरह मैंने रमजान चौधरी साहब ने भी कहा, मस्ट कोर्ट इनको फर्दर डायरेक्शन ज़रूर देगी कि इस लॉ को आप देखें और आइंदा से ऐसे नोटिफिकेशन जौन से हैं उनके ऊपर भी जरा पढ़ दिया करें, एहतियात करें। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर असलम शेख, उनसे बात कर लेते हैं। असलम शेख साहब, कल हमने गुफ्तगु की थी, उस गुफ्तगु के अंदर ये नुक्ता भी आया था कि जो मामला सब जूडिस हो, अदालत के रूबरू हो, उसके अंदर ना तो तरमीम की जा सकती है उस नोटिफिकेशन के अंदर, ना ही नया नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी तब्दीली नजर आती है कि अदालत खुद ये कह रही है कि इन मामला को दुरुस्त करके लाए, तो क्या ये मामला तौहीन अदालत की जाने जाएगा या फिर ये कोई ऐसी तौहीन का मामला नहीं है, अदालत खुद कह रही है कि इन मामलात को दुरुस्त करके लाएं। आप ये देखें कि आज जो अदालती कार्रवाई हुई है उसके अंदर चीफ जस्टिस साहब ने एक बहुत इंपॉर्टेंट नुक्ता उठाया था, उसमें उन्होंने कहा था कि आप हमें आज तक यही नहीं समझा पा रहे हैं कि आपने ये जो एक्सटेंशन की है कौन से कानून के तहत की है, हुकूमत की जो यहाँ पर सुबकी नजर आ रही है या उनको बैकफुट नजर आ रहा है कि वो अभी तक ये अपनी पावर को डिफाइन ही नहीं कर पा रहे, इस कानून के तहत वो इसकी एक्सटेंशन कर रहे हैं, इसकी रीअपॉइंटमेंट कर रहे हैं या नई अपॉइंटमेंट कर रहे हैं। यहाँ पर इसलिए अदालत ने आज भी उनको मौका दिया है कि पहले अपना केस को वाजे करें अदालत के सामने कि आप जो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन है और उसके अलावा इनकी जो रीअपॉइंटमेंट है या न्यू फ्रेश अपॉइंटमेंट है, इसके बारे में जब तक वो अपना केस क्लियर नहीं करेंगे उस वक्त तक मेरी जो राय है उसके मुताबिक हुकूमत की जान नहीं छूटने वाली, उनको ये क्लियर करना पड़ेगा कोर्ट के अंदर। इसी वजह से आप देखें कि जब हम आर्टिकल 244 देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन का, वहां पर सिर्फ और सिर्फ एक अल्फाज है अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वहां पर एक्सटेंशन का वर्ड नहीं है और ना ही उसके साथ प्री अपॉइंटमेंट का है। तो यहाँ पर आगे गवर्नमेंट जो फंसी हुई है, नया नोटिफिकेशन जारी किया, उसके बारे में आप भी जानते हैं, कानून समझने वाले लोग भी जानते हैं कि जब भी मामला सब जुडिस होगा कोर्ट के अंदर कोई भी नई फुटिंग या कोई नया एक्शन जो है वो कोई भी पार्टी नहीं ले सकती। तो ये आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि मुद्दत मुलाजमत के हवाले से कानून खामोश है, ये कौन इस चीज को डिटरमिन करेगा कि मुद्दत मुलाजमत कितनी होनी चाहिए, अगर एक्सटेंशन देनी है तो एक्सटेंशन की मुद्दत कितनी होनी चाहिए, ये किस तरह डिटरमिन होगा, क्या अदालत इस हवाले से कोई फैसला कर सकेगी या वो फिर रेफर करेगी? नहीं, अदालत ही बिल्कुल करेगी, क्योंकि अगर मुद्दत मुलाजमत देखनी है तो फिर सारे आर्मी ऑफिशियल की देखनी पड़ेगी, उसके तहत जो आर्मी एक्ट है 1955 का वहां पर अमेंडमेंट करनी पड़ेगी, वहां पर जो एक एक 62 साल से 65 साल लिखी हुई उम्र उसके मुताबिक ये काम चलेगा। अगर वहां अमेंडमेंट करनी है तो ये थ्रू पार्लियामेंट होगी, ये अदालत का काम नहीं है। अदालत का काम होता है जो मौजूदा कवानीन है उनमें अगर कुछ शुक्र है उनको दूर किया जाए या उस कानून की वजाहत की जाए, तो ये अदालत की जुरिस्डिक्शन में आता है, जिसे हम कानूनी जुबान में कहते हैं कि अदालत जो है वो कानून की इंटरप्रिटेशन करती है जो मौजूद हो। अटॉर्नी जनरल ने आज बैठे साहब ये भी कहा कि जो आर्मी के जनरल हैं, जो अफसरान हैं, उनके बारे में मुद्दत मुलाजमत लिखी हुई है लेकिन आर्मी चीफ से मुतल्लिक कुछ नहीं लिखी हुई, इवन वो अपनी मुद्दत से तजावुज कर जाता है, उसका टाइम ऑफ अपॉइंटमेंट गुजर जाता है और वो जब तक अपना चार्ज नहीं छोड़ता, अगली जनरल को जो है वो चार्ज देता नहीं, वो तब तक अपनी निशस्त के ऊपर, अपने ओहदे के ऊपर बरकरार रहेगा, क्या ये कानून की रूह के मुताबिक है ये बात? नहीं, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि इस मामले पर आज तक किसी ने ना ही कोई लिटिगेशन कोर्ट में गई है और ना ही कभी अदालत ने इस मामले के ऊपर कभी भी अपनी राय का इजहार किया है। ये जो मौजूदा केस है ये पहली मरतबा इस हवाले से अदालत के अंदर गया है, वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया है, तो अदालत के पास मुकम्मल इख्तियार हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जुडिशियल रिव्यू की जो पावर है
वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास हैं, वो सारे मामलात को जो कानूनी है उनके ऊपर अपनी राय दे सकती है, उनके ऊपर अपनी जो कमेंट पास कर सकती है या उनको डिफाई कर सकती है अगर वो किसी भी लिहाज से कानून से मुताबकत नहीं रखते। अब यहाँ पर ये है कि मुद्दत मुलाजमत को आप देखें कि जब इन्होंने एक्सटेंशन के लिए 3 साल का लफ्ज इस्तेमाल किया तो ये भी मैं कहूंगा एलियन टू लॉ है, कानून के अंदर 3 साल एक्सटेंशन का वर्ड है ही नहीं, एक्सटेंशन में भी हो सकती है 1 साल के लिए या 10 साल के लिए। तो ये भी राइटली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पूछा है गवर्नमेंट से कि ये आप जो 3 साल का वर्ड जो एक्सटेंशन लेकर आए ये कहाँ से लेकर आए हैं, क्योंकि बेसिक कानून आर्मी एक्ट में भी नहीं है जहाँ पर मुद्दत मुलाजमत खत्म होने के बाद कितनी एक्सटेंशन मिलेगी, और ना ही जो आईने पाकिस्तान के अंदर ये दर्ज है कि अगर एक्सटेंशन का कोई जवाब बनाया जाएगा तो उसकी कितनी टाइम लिमिट होगी। तो ये सारी चीजें जो हैं ये डेफिनेटली डिसाइड होंगी इसी मैटर में। जैसे मामला साहब, अब जो नोटिफिकेशन मंगवाया गया है उस नोटिफिकेशन के अंदर क्या मुद्दत लिखी जाएगी और क्या 1 साल की, 6 माह की, 2 साल की या 3 साल की तौसी की जा सकती है, या फिर जो रवायात चल रही है, क्योंकि आज रवायात की भी बात की गई है, तो उन रवायात के मुताबिक 3 साल की एक्सटेंशन की जाएगी, और क्योंकि कानून के अंदर ये कहा जाता है कि रवायात कवानीन से ज्यादा मजबूत हुआ करती है। रवायात वो होती है जो ऑलरेडी चलती जाए और उनके ऊपर किसी पब्लिक राइट्स जो हैं और कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट ना की बात है। ये रिवायत जिसकी हम बात कर रहे हैं इसमें यही प्रॉब्लम है कि ये कानून के अगेंस्ट उस वक्त आती है जब इसकी एक्सप्लेनेशन या इंटरप्रिटेशन कोर्ट नहीं करती। तो आप जो कोर्ट करेगी इंटरप्रिटेशन, मेरे ख्याल वो रिवायत जो है मेरे हिसाब से आगे कंटिन्यू करेगी और हमेशा के लिए फिर वो एक चीज सेटल हो जाएगी कि ये एक्सटेंशन रीअपॉइंटमेंट या अपॉइंटमेंट का केस बनेगा तो किस तरह बनेगा, या कि जैसे ही इनकी मुद्दत मुलाजमत खत्म होगी आर्मी ऑफिशियल्स की जिस तरह बाकी की होती है तो उनका आगे एक्सटेंशन का मामला तो या दरवाजा बंद हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने काफी तफसील के साथ हमें आगाह किया। सलमान जहूर साहब, स्पेशल सर्कमस्टांसिस की बात की गई है हुकूमत की जानिब से, और ये किस तरह डिटरमिनेंट होगा, अदालत की जानिब से भी ये नुक्ता उठाया गया है कि स्पेशल सर्कमस्टांसिस का तयन कैसे किया जाएगा, बैरूनी जारियत के खतरात अगरचे मौजूद हैं लेकिन वो किस तरह हैं। कल एक वफाकी वजीर ने कहा कि आबी जारियत हो सकती है, बॉर्डर्स के ऊपर फौजें मौजूद हैं, तो ये तो हम 70 साल से देख रहे हैं, आबी जारियत का मामला भी 70 साल से है, के ऊपर फोर्सेस भी 70 साल से मौजूद हैं, तो ये स्पेशल सर्कमस्टांसेस क्या हुए, ये तो अमूमी सर्कमस्टांसेस हैं। लेकिन सबसे पहली बात तो ये है स्पेशल सर्कमस्टांसेस के ऊपर भी खामोशी है, ये अब जब खामोशी होती है तो वहां पे क्या मतलब लिया जाता है कि व्हाटएवर, ठीक है ना, किसी भी चीज को इस जुमरे में डाला जा सकता है। कोई स्पेशल सर्कमस्टांसेस ना कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड है ना आर्मी एक्ट 55 में डिफाइंड है, सिर्फ स्पेशल सर्कमस्टांसेस का कह देना, बल्कि मेरा तो ख्याल है स्पेशल सर्कमस्टांसेस का लफ्ज़ कहीं आर्मी एक्ट में और कॉन्स्टिट्यूशन में भी कहीं मेंशन नहीं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में तो वैसे ही एक्सटेंशन का लफ्ज़ नहीं है, वो अपॉइंटमेंट का लफ्ज़ है, ये तो एडवाइस के साथ उन्होंने भी, ठीक है ना। तो बात ये है कि स्पेशल सर्कमस्टांसेस तो कोई भी हो सकते हैं, जिस तरह हमारे मुल्क में पिछले कई सालों से वो एक समा बंधा हुआ है कि जी हमारे मुख्तलिफ बच्चों के स्कूलों पर और इस तरह अटैक हुए, तो हालत जंग तो देखी जाए तो वो तो हर वक्त पाकिस्तान हालत जंग में, अफगानिस्तान है, भारत है, सारे बैठे हुए, तो प्रॉक्सी वॉर्स होती है और अभी भी हो रही हैं, ठीक है ना। तो स्पेशल सर्कमस्टांसेस को भी डिफाइन करना पड़ेगा कि किस किस्म के स्पेशल सर्कमस्टांसेस, क्या स्पेशल सर्कमस्टांसेस पर्टिकुलरली किसी जंग के हवाले से हैं या कोई ऐसी सूरत हाल कोई म्यूटनी के हवाले से हैं, किस हवाले से स्पेशल सर्कमस्टांसेस हैं। जब तक वो स्पेशल सर्कमस्टांसेस डिफाइन नहीं होंगे तब तक भी कोई सिंपल लिख देने से स्पेशल सर्कमस्टांसेस नहीं बन जाते। कोई ऐसा कोई म्यूटनी नहीं है, कोई गद्दारी का केस, कोई मुल्क में गद्दारी नहीं हो रही, कोई कुछ नहीं हो रहा, तो स्पेशल सर्कमस्टांसेस को भी डिफाइन करना पड़ेगा जी, उनको भी बता। सलमान, इस वक्त हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सेक्रेटरी आफताब बाजवा मौजूद हैं, कुछ उनसे आरा ले लेते हैं। बाजवा साहब, वेलकम टू द शो। जी थैंक यू। साहब, आज आपने सारी प्रोसीडिंग सुनी होगी, देखी होगी, क्या कहेंगे आप, किस जानिब ये केस जा रहा है, हुकूमत की जानिब से जो कुछ किया गया है अमूमी तौर के ऊपर कानूनदान उसे हुकूमती नाहली करार दे रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं भी वो जो लोग सब बात कर रहे हैं मैं भी वही करूंगा, इससे बड़ी हुकूमत की और नाहली क्या हो सकती है कि जनाब उन्हें यही नहीं पता कि आर्मी चीफ का कोई नोटिफिकेशन है वो जारी किसने करना है। नहायत ही अफसोस के साथ एक वजारत कानून उनके पास है, दूसरा फिर देखें आर्मी के अंदर भी उनका सेंटर है, उनके भी लीगल एडवाइजर होते हैं,
और भी उस प्राइवेट लीगल एडवाइजर भी होते हैं, कई इन्होंने एडवाइजर रखे हुए हैं अपने नाम निहात। मुझे समझ नहीं आती कि इन एडवाइजरों को ये नहीं पता था कि किस कानून के तहत आर्मी चीफ की जो है एक्सटेंशन होती है और किस कानून के तहत एक्सटेंशन करनी चाहिए और किस तरह समरी तैयार होती है, किस तरह काबीना से इसकी इजाजत लेके समरी पे प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसको भेजता है प्रेसिडेंट को। एक प्रॉपर चैनल होता है जो कोई काम प्रॉपर चैनल नहीं हुआ, कानून के मुताबिक नहीं हुआ, जिसकी वजह से आज जो हशर हुकूमत का हो रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो उनकी बिस्ती हो बेइज्जत क्या होती है। मुझे तो यही लगता है कि वो जो मैं बीच में कई दफा सदर साहब ने ये कह दिया कि जनाब मुझे पता नहीं मैंने साइन कर दिए कि नहीं कर दिए, अब ये जहां ये सूरत हाल हो तो लग ये रहा है कि इनके पास कोई भी इस तरह का महकमे में जो लोग लगे हुए हैं ये कोई कानून से नावाकिफ है। फरोग नसीम एक बड़ा नाम है, बाबर अवान एक उस्ताद की हैसियत रखते हैं, ऐसे लोगों की मौजूदगी के अंदर ये कबाहते हो जाना, ये लेकुनाज आ जाना, क्या आप नहीं समझते कि लीगल टीम ने दानिशा हुकूमत को एम्बेरस किया है? लग यही रहा है, मैं बजाहिर तो यही लग रहा है कि हुकूमत को एम्बेरस करने के लिए, इस मामले को खटाई में डालने के लिए, और ये एक प्री प्लान एक मंसूबा लग रहा है। क्योंकि जिस तरह आपने देखा होगा कि हमारा मसला कश्मीर जो है, जिसपे हम कहते हैं कश्मीर हमारी शाहराग है, उस मसले को जब ये मामला गया वहां पे अकवाम मुत्तहिदा में भी जाके बड़ी तकरीर की, जिसको बड़ा सराहा गया पूरी दुनिया में हमारे वजीर आजम साहब की, लेकिन वापसी पे जब मौलाना साहब लेके धरने की मार्च लेकर चल पड़े इस्लामाबाद की तरफ, तो तमाम मीडिया जो है, तमाम चैनल जो है मौलवी के धरने की तरफ लग गए, सब कश्मीर के मसला जो है वो बहुत दूर चला गया, जो किसी को याद ही नहीं रहा ना, अब किसी को पता है, अब न्याय का मसला एक और खड़ा कर दिया गया है, जो और जो है अब और कोई डिस्कशन नहीं हो रही, कश्मीर के ऊपर कोई मामला नहीं हो रहा, ना पूरी वर्ल्ड में कहीं पे इसका जिक्र आ रहा है, सिवाय इसके कि हम जो है अपने अंदरूनी मामलात में फंसे हुए हैं। नहायत ही अफसोस के साथ कि इतनी बड़ी पोस्ट जिसकी जनाब एक्सटेंशन होनी है और उस पर किस तरह ये इसको किया गया, बहुत ही गैर जिम्मेदारी के साथ मैं कहूंगा कि इन्होंने किया है, जिसकी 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 पूरी कौम जो है इनके जो वजारत कानून और इनका जो शोबा है उससे शर्मिंदा हो रही है। आप इंडिया में देखें वहां बाजे बज रहे हैं कि जनाब क्योंकि बाजवा डॉक्ट्राइन जो है इस वक्त इंडियन जो है उनके जो है पूरे असाब पे छाई हुई थी और वो इतने इतने खौफजदा थे, जब से 27 फरवरी को हमने उनके दो चेहरे गिराए और फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पे मुसलसल उनके जो, अगर हमारा एक फौजी शहीद होता था तो उनके 10 फौजी शहीद होते थे, यहां तक के वो सफेद झंडे लहरा कर अपनी लाशें उठाने के लिए मिन्नतें करते थे पाक फौज की। तो ये लेकिन बाजवा साहब हमें जो तासुर दिया जाता है, जो हमें बताया गया है, जो हमें पढ़ाया गया है कि वो अफराद के आने जाने के साथ अदारों की पॉलिसियां तब्दील नहीं हुआ करती, बिलखसूस पाक फौज के बारे में यह कहा जाता है कि जनरल से लेके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से लेके नीचे एक जवान तक सब लोग एक ही लाइन एक ही पॉलिसी के ऊपर अमल दरामद करते हैं और अगर जनरल चला भी जाए तो अगला आने वाला जनरल उन्हीं पॉलिसीज को टॉक करता है। नहीं, एक बात ध्यान में रखिएगा, जब कोई मुल्क हालत जंग में हो, देखें आपके यहां ये अब्दुल फसाद शुरू कराया जनरल बाजवा ने, जब मुल्क के अंदर स्वात के अंदर तक हमारे दहशतगर्द आ चुके थे, अब वो 90% कंट्रोल कर चुके हैं इसी जर्नैल की खूबियों की वजह से, वरना इससे पहले भी जर्नैल से दहशतगर्दी तो इससे पहले भी थी, जनरल कैनी क्यों नहीं कंट्रोल कर सका था, अब फिर बताइए। लेकिन जो दहशतगर्दी का मामला है वो तो जनरल रहील शरीफ के दौर के अंदर भी हुआ और बड़ी कामयाबी के साथ ऑपरेशन हुए और उसी मिशन को लेके उसी लाइन को लेके आज बाजवा साहब भी चल रहे हैं। अभी आपने एक बात और नहीं देखी, आपने जो आपके चैनल के सबसे से बता दूं कि इस वक्त जो आपका मुल्क जो तनहा रह गया था, जिसको यहां तक के हमारे इस्लामी मुल्क लिप्त नहीं करा रहे थे, यही जनरल बाजवा साहब जाके हर मुल्क के अंदर गए हैं, चाइना के साथ जो तलोकात मजीद सी पैक पे बड़ी सारी जो गलत फहमियां पैदा हुई वो दूर की, ईरान और जो सऊदी अरब की जंग होने जा रही थी उसको रोका गया, आज कतर और सऊदी अरब और ईरान के जो मुजाकरात हो रहे हैं, ये सारी की सारी इन बातों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए आपकी। तो बाजवा साहब क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हम बाजवा साहब को बाद में वजीर खारजा लगा दें, मशीर खारजा लगा दें, क्योंकि अगर खारजा पॉलिसी का मामला है तो फिर मेरा ख्याल है कि वो इस पोस्ट के ऊपर ज्यादा बेहतर अंदाज में काम कर पाएंगे। देखिए मेरे भाई, जब तक आप फौज हुकूमत तमाम अदारे एक प्लेटफॉर्म में नहीं होंगे मुल्क तरक्की नहीं करता। ये पहली हुकूमत देखी है जो फौज के साथ अच्छे ताल्लुकात बना के मुल्क को लेकर चल रही है, जिस तरह इस मुल्क को तबाह बर्बाद पिछले 10 साल में किया गया,
देखें, एक तो हमारे दहशतगर्दी का हमारा मुल्क था, दूसरा मुआशी दहशतगर्दी भी हम पे मुसलत कर दी गई, जिसके नुकसान आप देख रहे हैं कि आजकल जितनी महंगाई हो गई है ये सारे सबका दौर की जो है असरात सामने आ रहे हैं। तो लिहाजा ये कहना कि जी उनको वज़ीरे ख़ज़ाना, उनको जहां भी लगाएंगे वो काम तो करेंगे, ये नहीं, लेकिन जो बंदा जिस फील्ड का एक्सपर्ट होता है उसको उसी फील्ड में ही लगाना चाहिए, उसी फील्ड में ही रहना चाहिए। अच्छा भाई साहब, आज ये बात भी अदालत के रूबरू जेरे गौर आई कि मुद्दत मुलाजमत की तय्यन जो है वो कानून के अंदर नहीं किया गया, तौसी के हवाले से कानून खामोश है, अब क्या होगा? कानून में तरमीम के लिए कहा जाएगा, अगर तरमीम के लिए कहा जाएगा तो वो तो काफी दिन ले जाएगा मामला, और ये मामला तो 29th को वाइंड अप होना चाहिए। नहीं, जरूरी नहीं है। देखें, आर्मी के अंदर जब तक कमांड का एक प्रोसीजर है दूसरे जनरल के हवाले करने का, आपने देखा हो जब मुशर्रफ साहब ने कमांड दी थी, वो सदर भी थे, आर्मी चीफ भी थे, उन्होंने जब दी थी कियानी साहब को, तो एक तरीकाकार है, ऐसे ही नहीं कह जी उनकी मदद। अब दूसरा नोटिफिकेशन एक आ गया है जिसमें उन्होंने लकुने हुकूमत ने पुर करने के बाद दोबारा जो सदर साहब ने साइन कर दिया है उनकी एक्सटेंशन का, एक्सटेंशन लफ्ज इस्तेमाल करके उनको 3 साल के लिए मजीद उन्होंने दे दी है इजाजत। अभी वो तो सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल नहीं किया, ना ही सस्पेंड किया है। दूसरी बात ये कि सुप्रीम कोर्ट हमेशा एक बात ध्यान में रखिएगा, कानून साजी नहीं करती, कानून के अंदर इस तरह के लकुने सुकम जो रह जाते हैं उनको आप तशरीह करती है, फिर उस तशरीह की रोशनी में जैसे एक पहले हुआ था जब 14वीं तरमीम आई तो उस वक्त एक आपने देखा जुडिशियल जो है कमेटी हमारी बनी, उसके बाद एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनी जजेस के तैनाती के बारे में, तो वहां पे कुछ बहुत सारे सुकम थे जो सुप्रीम कोर्ट ने वापस पार्लियामेंट को भेज दिया था कि इसको दोबारा गौरव करके इसमें ये जो रह गई हैं बातें वो भी पूरी की जाए। मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट इस नतीजे पर पहुंचेगी कि अगर इसमें आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट के बारे में या उसकी एक्सटेंशन के बारे में या उसकी तौसी के बारे में कहीं कोई सुकम रह गया है तो वो उसको दूर करने की कोशिश करेंगे और वापस पार्लियामेंट में ही मामला जाएगा। भाजपा साहब, एक और सवाल आपसे जानना चाहूंगा, बुनियादी हकूक एक जॉब करने वाले शख्स के, एक जनरल के, एक जवान के, वो यहां पर सलब नहीं होंगे? जिन लोगों का अब राइट बनता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने और अगर भाजपा साहब को एक्सटेंशन मिलती है तो उनके राइट सलब नहीं होंगे? कानून इस हवाले से क्या कहेगा? देखिए, जहां तक राइट सल्व होने की बात आप बिल्कुल सही कर रहे हैं, लेकिन एक तरफ आप एक बात ध्यान में रखिएगा, आप हालत जंग में हैं, आपके ऊपर अभी बॉर्डर के ऊपर अभी भी फौजें जो हैं इंडिया की सारी आप कश्मीर बॉर्डर से लेके कराची बॉर्डर तक देख लीजिए, उनकी सारी की सारी फौजें लगी हुई हैं, आप हालत जंग में हैं। जब हालत जंग में कोई कौम होती है तो अपना जर्नैल जो फतूहत हासिल कर रहा होता है उसको तब्दील नहीं किया जाता। इसलिए ये कहना कि जी किसी का नेशन को देखना है, मुल्क को देखना है, मुल्क की मफाद को देखना है, हमने इन बातों को देखना है। इस वक्त भाई साहब एक वजाहत और कर दीजिएगा कि आपने ये कहा कि हालत जंग में जर्नैल को तब्दील नहीं किया जाता, क्या निचले स्टाफ की तकर्रियां और तबादले हो सकते हैं जब आप हालत जंग में हो? देखिए, जो ये जो वो होता है जो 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 कमांडर होता है उसने अपनी तरह से अपने अपने अफसरान की तैनातियां करते रहते हैं, एक से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह, जहां उसको मुनासिब होता है कि मुझे इस वक्त इसको मैंने तरक्की दी है, ये प्रमोट होके एक बड़े ओहदे पे चला गया, इसको ये फलां ओहदा सूट करता है या फलां इलाका कोर कमांडर फलां इलाके का होना चाहिए, इसको फलां इलाके का होना चाहिए, ये फलां फौज का फलां अदारा संभाल सकता है। अच्छा, उसकी तैनातियां तो वो तो अख्तियार है ना उसका, कमांडर का, वो कमांडर ने आगे अपनी तैनातियां करानी होती है सारी। बहुत बहुत शुक्रिया आफताब बाजवा, आपने काफी तफसील के साथ, बहुत डिटेल के साथ हमें आगाह किया कि कानून की मंशा क्या है, सुप्रीम कोर्ट क्या देख रही है और हुकूमत की नालायकियां कहां कहां पर हैं। सलमान जहूर साहब, आप इत्तफाक करेंगे बाजवा साहब की गुफ्तगू के साथ, उनके आर्गुमेंट्स के साथ? ये जो अब आर्मी का जो थिंक टैंक है उसकी जो पॉलिसीज हैं, वो जो पॉलिसीज आते हैं कोई, जैसे आप देखें जनरल कियानी आया, जनरल कियानी कंट्रोल नहीं कर सका, राहील शरीफ आया, उसने एक हद तक एक इनिशिएटिव लिया, एक इनिशिएटिव लेके एग्जीक्यूशन में गए। बाजवा साहब का ये है कि एग्जीक्यूशन जो थी वो बाकियों से बहुत सुपीरियर थी, ठीक है, जी, इवन के राहील शरीफ से भी सुपीरियर एग्जीक्यूशन थी जो इन्होंने इस काउंटर टेररिज्म में, बॉर्डर्स पे जो टेंशन है उसको टैकल करने में, आर्मी के अंदर एक जिसको कहते हैं मजीद जज्बा प्रमोट करने में,
वो इनका दूसरों से बहुत बेहतर है, लेकिन बेसिकली ये डॉक्ट्राइन बाजवा डॉक्ट्राइन नहीं है, ये बेसिकली आर्मी हमारी है कि उसका अपना अदारे का एक डॉक्ट्राइन हुआ करता है। और पाक फौज के बारे में तो ये कहा जाता है कि अफराद के आने जाने से फर्क नहीं पड़ता, सोच एक अदारे की होती है और उसी सोच को लेकर जर्नैल आगे चलता है। सलमान साहब प्रोग्राम के बिल्कुल आखिरी हिस्से के अंदर हैं, मुख्तसरन आपसे जानना यह चाहूंगा कि बैरिस्टर फरोग नसीम का क्या मामला है? आज अदालत ने उन्हें आर्गुमेंट नहीं करने दिया और उन्हें कहा कि पाकिस्तान बार काउंसिल के पास जाएं और अपने लाइसेंस की मुअत्तली को खत्म करवा के आएं। देखिए वो एक होता है कि जब आप किसी सर्विस में चले जाते हैं तो फिर आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते, फॉर द टाइम बीइंग वो होता है एक मुअत्तल, लेकिन मेरा ख्याल है कि वकालत जो है वो फुल टाइम जॉब है। हाँ वो फुल टाइम जॉब है, वकालत के अंदर ना आप कोई बिजनेस और कैसा कर सकते हैं ना आप कोई जॉब कर सकते हैं। तो क्या ये कोई बहुत बड़ा काम है या नहीं, जाएंगे पाकिस्तान बार काउंसिल के पास? नहीं, वो बेसिकली यही है कि अब उन्होंने रिटायरमेंट अपना इस्तीफा दे दिया है तो वहां पे वो एप्लीकेशन पाकिस्तान बार काउंसिल में देंगे, तो उनका मेरा जहां तक ख्याल है कि जस्ट इंटीमेट करना पाकिस्तान बार काउंसिल को। चीफ जस्टिस ने बड़े लाइटर मोड में कहा के हवाले से, आज चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि आपके हवाले से मामला फौज को नुकसान ना हो क्योंकि आपका लाइसेंस ताहाल मुअत्तल है, पाकिस्तान बार काउंसिल ने आपको वकालत की इजाजत नहीं दी। और जो प्रोसीजर है वो सलमान जहूर ने हमें बताया कि फरोग नसीम जस्ट इंटीमेट करेंगे पाकिस्तान बार काउंसिल को और उनका लाइसेंस जो है वो बहाल हो जाएगा और वो पाकिस्तान फौज और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की वकालत कर सकेंगे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।